तो कैसे हो दोस्तों, इंडियन चटपट टॉय स्टोर में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए न्यू मॉडर्न ट्रेन लेके आया हूँ, जो आप लोग देख सकते होंगे। मॉडर्न सुपर रेलवे कार, यहाँ पे बहुत ही H3+ है। यहाँ पे हाई सिक्योरिटी लिखा हुआ है, हाई कंफर्ट, यहाँ पे हाई लेवल, यहाँ पे अच्छा अच्छा लिखा हुआ है। बहुत ही प्यारी का ट्रेन है। तो आप लोग देख सकते होंगे ये सब, ये यहाँ पे ये सब आएगा। तो पीछे देखिए तो यहाँ पे डिटेल्स है ट्रेन की, जो कैसे यूज़ करे, कैसे लगाए, इसको कैसे जोड़े, बैटरी कहाँ पे लगेगी, वो सब दिखाया गया है पीछे। तो अगर आपको इसको ट्रेन को ख़रीदना चाहते हो आप लोग, तो हमारे जो कमेंट बॉक्स में है नीचे अपना एड्रेस या फिर नंबर दे दीजिए। और ऑनलाइन स्टोर से ख़रीदना चाहते हो आप लोग, तो ऑनलाइन स्टोर पे भी ये अवेलेबल रहेगा और ऑफलाइन स्टोर में भी ये मिल जाएगा, आजू बाजू स्टोर में। तो बहुत ही प्यारी टॉय है। तो अगर हमारा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना, और जो बाजू का घंटे का आइकन है उसको भी दबा दे जाना, ताकि हमारी जो आने वाली वीडियो है वो आप जल्द से जल्द देख पाए। तो चलिए तो फिर फ्रेंड, हम इस टॉय को खोलते हैं। और मुझे तो बहुत ही प्यारी टॉय लगी। तो इसमें आप लोग देख सकते होंगे कि ये सब मिल जाएंगे। तो पहले तो ये ट्री दी गई है, ये देखिए यहाँ पे ट्री है, बहुत ही प्यारी ट्री है। तो इसको साइड में रख देता हूँ मैं। तो यहाँ पे ये ट्रैक्स, 4 ट्रैक्स मिलेंगे, 4 के। यहाँ पे सिर्फ एक ही सेट कर सकते हैं हम लोग, या तो गोर गोर भी बना सकते हैं, लेकिन वो छोटा बनेगा, तो 2 ट्रैक यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये दिया गया है, तो 2-2 के सेट में है। तो आप लोग देख सकते होंगे ये 4 है और ये 4 है, यानी कि कुल 8 ट्रैक्स मिल जाएंगे आप लोगों को। और इसको भी साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे ये मेन इंजन है, तो इस इंजन को निकाल दें। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे एक ट्रिगर दिया गया है, तो यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इसको खोलने का कह सकते हो आप लोग, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ऐसे खुल जाएगा और यहाँ पे 1 सेल डलेगा। तो मैं 1 सेल डाल देता हूँ। तो आप लोग देख सकते होंगे मैं ये सेल डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे ऐसे करूँगा तो आप लोग देख सकते होंगे ये ट्रेन स्टार्ट हो गई है। तो इसको बंद कर देते हैं और इसका ऊपर का भी लगा देते हैं। तो आप लोग देख सकते होंगे ये स्टार्ट है। तो इसको साइड में रख देता हूँ, इसको बैटरी लगा दी गई है। तो ये इसका डब्बा है जो पीछे लगाने का आता है, वो ये सिर्फ शो के लिए है, और ये भी शो के लिए है। ये भी कुछ नहीं, ये भी शो के लिए है। तो इसको साइड में रख देता हूँ मैं। तो चलिए तो फिर मैं ट्रैक को सेट करता हूँ फुल। तो कैसे ट्रैक को सेट करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये दोनों लगेगा, ये देखिए यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे ऐसे अटैच करेंगे तो ये दोनों लग जाएगा। तो ये लग चुका है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो कि फाइनली ये बहुत ही बड़ा ट्रैक है और मैंने सेट कर लिया है। तो बहुत ही, ये जो ट्रैक है वो बहुत ही नाजुक है। तो प्लीज़ फ्रेंड, आप लोग बड़े ही ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि ये टूट भी सकता है। तो बड़े प्यार से कीजिए, क्योंकि ये नाजुक होता है। ये देखिए बहुत ही नाजुक है। और ये, लेकिन ये प्लास्टिक का मटेरियल है, वो बहुत ही सख्त है, तो टूटेगा तो नहीं वैसे भी, लेकिन ये थोड़ा ध्यान से करेंगे। तो पहले तो हम क्या करेंगे, इस डब्बू को पहले सेट कर लेते हैं, फिर हम ट्रेन को चलाएँगे। तो यहाँ पर मैंने सेट कर लिया है। तो एक डब्बा यहाँ पर लगेगा और एक डब्बा यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे। तो आप लोग देख सकते होंगे कि मैंने ट्रेन को सेट कर लिया है। तो पहले तो मैं इसको दिखाता हूँ चला के। तो यहाँ पे मैं ऑन कर, तो आप लोग देख सकते होंगे ये ट्रेन तो आप लोग देख सकते होंगे कि ये ट्रेन बहुत ही बढ़िया चल रही है, आप लोग देख सकते होंगे। तो इसको चलिए तो मैं आपको इसका क्लोजअप लुक दिखाता हूँ आप लोगों को।
तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आप लोगों को ये ट्रेन तो बहुत ही पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आप लोगों को ये ट्रेन बहुत अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ यार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो अगर इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो घंटे का आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि हमारे रोज़ आने वाली वीडियो आप लोगों को जल्द से जल्द देखने को मिलेगी। तो इससे भी अच्छे अच्छे टॉयज़ मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगा एंटरटेनमेंट के लिए। तो चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।